सैमसंग का सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। कस्टमर का प्रॉब्लम था कि इस बीच में आके 5-10 के बीच में आके ये स्टॉप हो जाता था, मतलब ऑपरेट करना बंद हो जाता था टाइमर। और ये तो ठीक है, ये तो ऑपरेट ठीक कर रहा है, मगर ये टाइमर ख़राब है, तो आज हम टाइमर चेंज करेंगे इसका। वो बैलेंस के कारण हो रहा है, बैलेंस मशीन में नहीं होगा तो आवाज़ करेगा, तो ये टाइमर चेंज होगा आपका। ये मैं छोटे उस्ताद हैं।